राम राम भाइयों, स्वागत है हमारे एक और ब्लॉग में। तो आज जा रहे हैं खेत, क्योंकि खेत में कणक में स्प्रे करनी है, बथवाली और राइडरी। तो अभी खेत जा रहे हैं, बाइक को कर लेते हैं स्टार्ट। ठंडी हो जाती है। स्प्रे बड़ी दुआई और पैकिंग कर दी। मोटरसाइकिल में पता नहीं क्या दिक्कत है, अपने आप रेस है देखिए, अधिक कम हो जाएगी। अब कम होना है, बाटों पर आता था ले ये चलो। बाइक हो चुकी है गर्म, जा रहे के कितना जाएंगे पता ही हो तो भाई, तो बहुत टाइम तो देखिए बड़ी खेत पहुंच चुके हैं। ये चीना कणक के बिना मुझे बैठी है, कमेंट में बताइए चने कैसे। डिग्गी भी खाली, 2 दिन भरनी पड़ी। कई वेट करते करते 10 बज गए, ट्रैक्टर अब आया। तो करेंगे कड़क। करो 2 ही मिला रहे। सुखी खाली
कई स्प्रे हो रही है।